अभी कैसा? हाँ, वो तो सब बेटर है। लोअर बैक काफी कॉम्प्रोमाइज हो गया था जब आए थे फर्स्ट सेशन में, तो काफी मतलब चलने पे ही अलाइनमेंट मेरे को फील होने लगा था कि मेरा राइट लेग थोड़ा ऊपर जा ऊपर रहा नीचे जा रहा है ना? अभी सही है अभी? है। हाँ, और सेकंड सेशन में बेटर हो गया था। सांस छोड़ो। रखना है। सांस छोड़ो। सांस छोड़ो। सांस छोड़ो। दैट्स गुड। भी और भी। रिलैक्स।